तो मनाली में फिर से मौसम ख़राब हो चुका और बारिश भी लग गई है। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और मौसम भी बहुत ही डरावना बन चुका है अभी। और रोड तो खुले है अभी, कुल्लू से मनाली NH भी खुल गया है। और वो कभी उसकी टाइमिंग है थोड़ी 2-2 घंटे आने जाने के लिए दे रहे हैं, उसके लिए बीच में काम भी चला होगा।